إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ تفسیر کے اس درس میں ہم شریک ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج کے اس درس میں سورۃ البقرہ آیت نمبر 23 اور 24 ہمارے ساتھ ہوگی. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. محترم بھائیو اور بہنوں، ان دونوں آیتوں کا ترجمہ ہم سنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں: اور اگر ہو تم شک میں، اور اگر ہو تم شک میں اس قرآن سے جو نازل کیا ہم نے اپنے بندے پر، تو لے آؤ تم ایک سورت اس جیسی اور بلا لو تم اپنے مددگاروں کو سوائے اللہ کے اگر ہو تم سچے. پس اگر نہ کر سکو تم یہ کام اور ہرگز نہیں کر سکو گے تم، تو بچو اس آگ سے کہ ایندھن اس کا ہے آدمی اور پتھر، تیار کی گئی ہے وہ کافروں کے لیے. ان دونوں آیتوں کی تفسیر ہم سنتے ہیں. ہمارے ساتھ ہے سورۃ البقرہ آیت نمبر 23 اور 24. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے: یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور اللہ کے وحی کے سچے ہونے کی عقلی دلیل ہے. گویا فرمایا: اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی رکھنے والو، رسول کی دعوت کو رد کرنے والو، اسے جھوٹا سمجھنے والو، اگر تم اس وحی کے بارے میں کسی شک و شبہ میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کی ہے کہ یہ حق ہے یا حق نہیں ہے، تو یہاں ایک ایسا معاملہ موجود ہے جسے ہم تمہارے اور اس کے درمیان فیصلہ کن انداز میں بیان کرتے ہیں. وہ یہ کہ وہ بھی تمہاری طرح بشر ہے، کسی اور جن سے نہیں، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی انسان ہیں. جب سے وہ پیدا ہوئے ہیں اس وقت سے تم انہیں جانتے ہو کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھ سکتے ہیں نہ پڑھ سکتے ہیں. انہوں نے تمہارے سامنے ایک کتاب پیش کی ہے اور دعویٰ کیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور تم کہتے ہو کہ اس نے اسے خود گھڑ بنا لیا ہے اور اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھا ہے. اگر معاملہ ایسے ہی ہے جیسے تم کہتے ہو، تو اس جیسی ایک صورت ہی بنا لاؤ اور اپنے جن مددگار، سپورٹرز اور حمایتیوں کو اپنی مدد کے لیے بلا سکتے ہو بلا لو. تمہارے لیے کام بہت آسان ہے اور معمولی ہے، خاص طور پر جب تم مکے والوں فصاحت و خطابت کے میدان کے شہ سوار ہو اور اس رسول کی دشمنی میں بھی تم بہت آگے ہو. اگر تم نے اس کتاب جیسی ایک صورت بھی پیش کر دی، تو تم اس کتاب کو جھوٹ بہتان کہنے میں حق بجانب ہو. اور اگر تم اس جیسی ایک بھی صورت پیش نہ کر سکے اور اسے پیش کرنے سے مکمل طور پر عاجز آ گئے،
तो तुम्हारा ये आजिज आ जाना और तुम्हारी ये बेबसी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वही इलाही की सदाकत की बड़ी निशानी और वावह दलील है। और फिर तुम पर ज़रूरी हो जाता है कि तुम उसकी पैरवी करो और उस आग से बचो जिसकी गर्मी और हरारत इतनी ज़्यादा है कि उसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। दुनियावी आग के मानिंद नहीं जिसे लकड़ी के ईंधन से भड़काया जाता है। ये बयान करदा आग अल्लाह और उसके रसूल का इनकार करने वालों के लिए तैयार की गई है। इसलिए जब तुम्हें ये मालूम हो गया कि ये रसूल बरहक है तो उसका इनकार करने से डरो। इस आयत और इस किस्म की दीगर आयात को आयात तहदी मुकाबला करने की दावत देने वाली आयात कहा जाता है। तहदी से मुराद है मखलूक को कुरान जैसी किताब पेश करने और उसका मुकाबला करने से आजिज कर देना। चुनाचे अल्लाह ताला ने फरमाया قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. سورة بني إسرائيل آية نمبر 88. كهو أگر تمام جن وإنس इस बात पर जमा हो जाएं कि वो इस जैसा कुरान बना लाएं तो इस जैसा कुरान बनाकर नहीं ला सकते, अगरचे वो एक दूसरे के मददगार ही क्यों न हों। मिट्टी से बने हुए, मुट्ठी मिट्टी से बने हुए इंसान का कलाम रब्बुल अरबाब के कलाम के मानिंद कैसे हो सकता है? या नाकिस और तमाम पहलुओं से मोहताज इंसान उस कामिल हस्ती के कलाम जैसा कलाम कैसे पेश कर सकती है जो तमाम पहलुओं से कमाल मुतलक की और बेपाया बेनियाजी की मालिक है। ये चीज़ दायरे व इम्कान और इंसानी बसात से बाहर है। हर वो शख्स जो कलाम की मुख्तलिफ असनाफ की थोड़ी बहुत पहचान रखता है, जब कुरान का अस्हाब बलागत के कलाम से तकाबुल करेगा, मुआजना करेगा, टैली करेगा, तो उस पर जाहिर हो जाएगा कि दोनों में बहुत बड़ा फर्क है। अल्लाह ताला का इरशाद है वइन कुंतुम फी रायब, और अगर तुम शक में मुब्तला हो। इसमें इस बात की दलील है जिसके लिए हिदायत की तवक्कों की जा सकती है, ये वो शख्स है जो शक में मुब्तला और हैरान व परेशान है, जो गुमराही में से हक को नहीं पहचान सकता। अगर वो तलब हक में सच्चा है तो उसके लिए हक वादे हो जाने के बाद उसकी इत्तिबा करना ज्यादा मुनासिब है। वो शख्स जो हक के साथ इनाद रखता है और हक को पहचान कर भी उसे तर्क कर देता है, उसके हक की तरफ रुजू करने का इम्कान नहीं, क्योंकि उसने हक को अपनी जहालत की वजह से तर्क नहीं किया बल्कि उसने हक को उसके वाज़ह हो जाने के बाद रद्द किया। इसी तरह वो मुतशक्किक शख्स, शक करने वाला शख्स जो हक की तलाश में सच्चा जज्बा नहीं रखता बल्कि वो हक से गुरेज करता है और तलाश हक में तगुदो नहीं करता, वो अक्सर व बेशतर कबूल हक की तौफीक से महरूम रहता है। इस मुकाम अजीम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वस्फ में अबदियत को बयान करना इस बात की दलील है कि अबदियत आपकी सबसे बड़ी सिफत है। इस मकाम बुलंद तक अव्वलीन व आखरीन में से कोई भी शख्स आपके मकाम तक नहीं पहुंच सका। जैसे मेराज के मौके पर आपकी अबदियत को बयान फरमाया, यानी अल्लाह ताला ने जब सूरत शुरू की तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बंदा हैं,
अल्लाह ताला ने कहा सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 1। पाक है वो ज़ात जिसने अपने बंदे को रात के एक हिस्से में सफर कराया, कुरान के नुज़ूल के वक्त भी आपकी अबदियत को बयान फरमाया, कहा तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा, सूरतुल फुरक़ान आयत नंबर 1। निहायत बरकत वाली है वो ज़ात जिसने अपने बंदे पर फुरक़ान नादिल किया ताकि वो तमाम जहानों को डराए। अल्लाह ताला के इरशाद उद्दत लिल काफिरीन, जहन्नम काफिरों के लिए तैयार की गई है, और इस किस्म की दीगर आयात से अहले सुन्नत के इस मसलक की ताईद होती है कि जन्नत और जहन्नम दोनों पैदा की हुई हैं, अब मौजूद हैं, जबकि मुतज़िला इस बात के कायल नहीं है। इस आयत करीमा से अहले सुन्नत के इस अकीदे की भी ताईद होती है कि गुनहगार और बड़े बड़े गुनाह के मुर्तकिब, गुनहगार मुवाहिदीन हमेशा जहन्नम में नहीं रहेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जहन्नम काफिरों के लिए तैयार की गई है। खवारिज और मुतज़िला के अकीदे के मुताबिक अगर गुनहगार मुवाहिदीन के लिए जहन्नम में दवाम और खुलूद होता, यानी खवारिज और मुतज़िला ये समझते हैं कि अगर मुवाहिद भी बड़े बड़े गुनाह करेंगे तो वो जहन्नम में हमेशा रहेंगे, और ये अकीदा गलत है, जबकि अल्लाह ताला कहते हैं कि ये जहन्नम सिर्फ काफिरों के लिए तैयार की गई है। इससे इस बात का भी पता चलता है, इस आयत में ये भी दलील है कि आज़ाब अपने असबाब यानी कुफ्र और मुख्तलिफ गुनाहों के इर्तिकाब से साबित होता है। इंशाअल्लाह कुछ बातें हमारे साथ और भी हैं, कल के दर्स में हम सुनेंगे। अल्लाह ताला बेहतर बात सुनने और अमल करने की तौफीक दे, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।